हे गाइस, वेलकम वेलकम बैक माय चैनल राधा मनोज ऑफिशियल व्लॉग में आप सबका बहुत स्वागत है। आज हम हेयर कट का वीडियो लेके आए हैं। आप लोग व्लॉग में बने रहिए लास्ट तक, अच्छा लगेगा तो सपोर्ट कीजिएगा। थोड़ा थोड़ा इतना इतना इसका बड़ा है थोड़ा, इसका मैं काट देती हूँ। ठीक करती हूँ। इतना इतना पकड़ती फिर कौन कौन गजनी बना देगी। पूरा हम लोग का भी करो, जाओ उधर जाओ उधर जाओ, पूरा गोल कर दो, अच्छा लगेगा। फिर उधर से गोल गोल घूम के आ जाए, पूरा गुलाबी हमको भी लेना है इसमें। ऐसे पकड़ा से खड़ा है तो गाइस मैं फुल कट रही हूँ। आप लोग का कमेंट इतना आता है कि मेरा सर दर्द हो जाता है। अगर आप लोग फुल वॉश नहीं करोगे तो मैं फिर कर दे देना, फिर बंद कर दूँगी। ऐसे काटेंगे ना, काटते काटते इसका ज़्यादा चीज़ नहीं कटना, नहीं का टूट टूट चलेगा। चलो बराबर करना है। चीज़ का फल ठीक है, इधर है साथ में इसका फिर प्लेन कटा है। देखो इधर है, इधर है। इसका फिर फूटा नहीं मिलेगा। बराबर है ना, देख दिखा दे, पूरा बराबर है, दिखा दे पूरा बराबर है ना, कहीं कम है यहाँ देखो बीच का थोड़ा जाएगा। कहाँ का, यहाँ का ना, ये जगह अब कहाँ यहाँ पर जाए ठीक है। ये जगह इधर का जाएगा थोड़ा, इधर को ना, नहीं नीचे का थोड़ा नीचे का। इधर पर दूर से दिखाई दे रहा ये चीज़ उठा है, उठा है लेकिन लंबा है ना। इसको काट देखिए, काट दीजिए थोड़ा सा। नहीं मीडियम दिखाएगा। हाँ ठीक है, देखिए इसका फूल काटने में थोड़ा परेशानी हो जाएगा। हो गया देख, वो हो गया।